नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपकी खांसी है, काफ़ी दिन से खांसी है, खांसी सही नहीं हो रही है, तो आपको क्या करना है। आपको हल्दी लेनी है जो घर में खाने में यूज होती है। ये नमक है, टाटा का यूज कर सकते हैं। आपको क्या करना है, 2 चम्मच हल्दी लेके इसको तवे पे ब्राउन कर लेना है। उसके अंदर आधा चम्मच आपको नमक मिलाना है। जब ये अच्छी तरीके से ब्राउन हो जाए, आपको इसको उतार के ठंडा कर लेना है। दिन में 1 से 2 ग्राम 4 से 5 टाइम आपको चाटना है, पानी नहीं पीना है, केवल उंगली से चाटनी है। ये धीरे धीरे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी, आपको आराम मिलेगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। धन्यवाद।